हेलो दोस्तों, मैं हूं ग्रेविल जसानी और आप देख रहे हैं ग्रेविल आर्ट वर्ल्ड। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। तो मैं आज आपको 5 मिनट में वाटर ड्रॉप बनाना सिखाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। Storyblocks Audio. दोस्तों, वाटर ड्रॉप बनाने के लिए आपको फ़ोटो के अकॉर्डिंग सबसे पहले वाटर ड्रॉप की आउटलाइन मैकेनिकल पेंसिल से बनानी होगी। और जहाँ जहाँ गलती हो वहाँ इरेजर से इरेज कर दीजिए। उसके बाद जहाँ जहाँ लाइट एरियाज है वहाँ 2B पेंसिल से शेड कर दीजिए। और पहला लेयर हम 2B पेंसिल से ही देंगे। जहाँ लाइट एरिया से वहाँ हम ऐसे वाइट ही छोड़ देंगे। अब हम सेकंड लेयर में जहाँ जहाँ डार्क है वहाँ डार्क करेंगे। और वाटर ड्रॉप का शेडो भी हम पहले 2B पेंसिल से ही शेडिंग करेंगे। अब हम ब्रश की मदद से ब्लेंडिंग करेंगे। और फिर से शेडिंग का एक लेयर करेंगे। और जहाँ जहाँ डार्क एरिया है वहाँ डार्क करेंगे। अब हम 4B पेंसिल की मदद से डार्क एरियाज को कवर करेंगे। अब हम फिर से ब्लेंडिंग करेंगे। अब हम मैकेनिकल इरेजर की मदद से जहाँ जहाँ वाइट एरिया से वहाँ इरेज करेंगे। डार्क एरियाज को फिर से शेड करेंगे।
आई होप कि आपको ये ड्राइंग पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ, मेरी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में उसके पास रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।